Welcome back to the channel, guys. So we are just going absolute barbecue nation तो गाइस अभी हम लोग आए हैं एब्सोल्यूट बार्बेक्यू किसी को तो देखते हैं कैसा एक्सपीरियंस होना है। और ये मेरे पीछे की साइड इधर जाना है, बार्बेक्यू नेशन उस साइड है, तो चलते हैं। देखते कैसा है, काफ़ी मज़ा आ रहा है। वैसे तो काफ़ी भीड़ भाड़ रश है, आज ट्यूसडे है फिर भी इतना रश है। और तो सामने की तरफ ये बाहर है, ठीक है, इस साइड कुछ स्वीट्स वगैरह का है, मेरे साइड पीछे की साइड आपको जलेबी पानी और ये सब मिल जाएगा जैसा भी। और अभी पनीर ग्रिल आने वाला है इस पर, तो यहाँ हम पनीर ग्रिल खाएंगे। तो गाइस अभी मेरा ग्रिल आ गया है और देखते हैं कैसा है। चीज़ी कबाब एंड जैसे दही कटलेट सर, ये ड्रिंक्स में और खाना भी ठीक है और बढ़िया है, मज़ा आ रहा है मुझे तो। एक लगे और एक तो और क्या क्या डिश आ रही है, तो वैसे वैसे आपको बताता हूँ। ये सब होने के बाद हम लोग किचन में आएंगे, अब लाइव किचन में देखते हैं क्या क्या है, वहाँ ऑर्डर देंगे, ऑनलाइन पे देखते हैं वो कैसा है, मुझे कैसा भी बहुत मज़ा आ रहा है। जब हमने यहाँ ट्राई किया, अब हम लोग लाइव काउंटर पर जा रहे हैं और देखते हैं ऐसा बेच रहा है, लोगों की जाएगा राइस रहेगा, ठीक है, आपका पसंद नूडल्स चाहिए राइस वो आपका बना के देगा। और जो भी हम पसंद कर सकते हैं, जुकीनी ले सकते हैं, बेबी कॉर्न ले सकते हैं, मशरूम ले सकते हैं, उसके हिसाब से रोड एंड राइस आपको बना के देगा। चावल का और नूडल्स ऑर्डर और देन वो हमारे टेबल पर ला देते ऐसे कुछ बनता है। एंड ये दूसरा सेक्शन है, पानी पूरी, चाट, दही चाट, ये साथ में, तो ये सारा वो सेक्शन है। इस साइड आपको या तो स्पाइसी सेकेंड यहाँ पे या तो अभी रेड सॉस पास्ता होता है या तो वाइट सॉस पास्ता, आप वो भी बोल सकते हो। हमने वाइट सॉस पास्ता बनवाया, वो कैसा है बताते हैं।
मेरा वाइट सॉस पास्ता रेडी है। और थैंक यू सर। ये लो। तो ये है स्वीट कॉर्न और ये है हमारा चावल। अब हम लोग जा रहे हैं डाइनिंग की तरफ। तो देखते हैं डाइनिंग में क्या क्या है। सूप देखना है और सूप, तो ये है सूप, क्रीम ऑफ ब्रोकली सूप। This is cream of broccoli. ये अभी मेन कोर्स की ओर है हम। हाई करी तूने खाया है? ये है दम आलू है क्या? नहीं, कोफ्ता है, मलाई कोफ्ता है। लो यार ये तो। और ये वेज वालों की बिरयानी। वो ऑर्डर करनी पड़ेगी। सारे डेजर्ट्स हैं। जली है, टेस्टी है, देन कैरेमल पेस्ट्री है, रसमलाई है, एंड फिल्मी। दिस इज पुडिंग एंड दिस इज तो भी हम लोग आइसक्रीम ले रहे हैं और आइसक्रीम लेंगे। हाँ हाँ पान। काफ़ी बढ़िया है पान आइसक्रीम। तो मैनेजर हमारी वही है। तो बस काफ़ी बढ़िया है। अब पानी पी के ब्लॉग में बताऊँगा।